भाई जो परसों एरोप्लेन क्रैश हुआ था ना, उसमें भाई एक तो आदमी बच्चा है और एक सब कुछ जल गया, कति सब कुछ एरोप्लेन में जो भी था, कति सब कुछ। लेकिन उसमें भाई एक भगवती की तौर पाई गई है, एक भी पेज नहीं चल रहा, एक भी पेज नहीं जल रहा है भाई। और यही तो है भाई हिंदुओं की पहचान। मुसलमानों देख लो, कुछ समझो, देखो कुछ है, शक्ति है, इसलिए वो बच्ची है। नहीं तो उनमें कुरान पुराण थारे के क्या अगर उनमें वे कुछ ना था थारा में हमारी